ईसानी जी, कृपया करके कॉल रिसीव कर लीजिए। आपके भैया आपको फोन कर रहे हैं मिस ईसानी। हेलो मिस ईसानी, प्लीज पिक अप द कॉल। फोन बज रहा है ईसानी जी, कृपया करके जल्द से जल्द अपना फोन रिसीव कर लीजिए। आप बहुत ही जरूरी बात करना है मिस ईसानी आपसे किसी को। कृपया करके आपसे दिल से रिक्वेस्ट है, फोन उठा लीजिए ना।